जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको एक अहम खबर से आगाह करें कि रावलपिंडी के एरिया में ज़लज़ले के शदीद झटके हैं। हम क्लास में बैठे हुए थे, मतलब ये क्लास भी दिखाइएगा। हम क्लास में बैठे हुए थे तो लिहाजा मैं इस पे बैठा हुआ था, कुर्सी हमारी हिलने लगी और बहुत ज़ोर से हिली है। तो हम बाहर आए तो वहाँ से देखा शीशे हिल रहे थे। बहुत ख़तरनाक झटके ज़लज़ले के थे। नुकसान भी हुआ होगा बहुत से इलाकों में। आप कमेंट में बताइएगा कि आपके इलाके में ज़लज़ले के झटके महसूस हुए हैं कि नहीं। जल्दी